नमस्कार, मैं अरुण कुमार साहिब, डिजिटल न्यूज़ 20 से चीफ रिपोर्टर। अभी मैं डॉक्टर साहब ये जानना चाह रहा हूँ कि अभी इन मौसम में कौन से बीमारी सर्वाधिक हो रहे हैं और इसके मरीज किसके ज़्यादा यहाँ पहुँच रहे हैं। मैं डॉक्टर अमित कुमार औषधि विभाग में श्री कृष्ण चिकित्सा महाविद्यालय में सहायक प्राध्यापक के पद पर पदस्थापित हूँ। आपने बहुत अच्छा सवाल किया कि इस समय किस प्रकार के मरीज आ रहे हैं। इस समय सामान्यतः सर्दी, खांसी और बुखार के ज़्यादा मरीज आ रहे हैं। इसमें सारे उम्र के लोग प्रभावित हो रहे हैं और इसमें जो सामान्यतः जो लक्षण हैं वो खांसी और सर्दी हैं। खांसी जो कि सूखी रह रही है, बुखार भी हो रहा है और कभी कभी मरीजों को कमजोरी हो रही है और जो खांसी रह रही है वो कुछ दिनों तक रह रही है, जैसे कि दो सप्ताह 4 सप्ताह तक रह रहा है। किसी मरीज को सांस लेने में दिक्कत हो रही है और वो चलने पर बहुत जल्दी थक जा रहे हैं। जब हम लोग को ये लक्षण आते हैं तो हम लोग को चाहिए कि नज़दीकी अस्पताल में जाके इसका समुचित इलाज करवाएं और डॉक्टर की सलाह को मानें। जो भी दवा देते हैं, जो भी जांच करवाते हैं, उसका अक्षरशः पालन करें। अब इससे बचाव के लिए हम लोग को करना है कि हम लोग साफ और शुद्ध खाना खाएं, गुनगुना पानी पिएं, धूल धुआं से बचें और जिन मरीजों को या अपने स्वजनों को जिनको सर्दी, खांसी, बुखार हो रहा है, उनसे थोड़ा दूरी बना के रखें और उनका भी इलाज करवाएं और मास्क का भी उपयोग किया जाए। तमाम लेटेस्ट खबरों को सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करें डिजिटल न्यूज़ 20।